हर घर तक चल कर ले जाइए वक्त, जिस लड़कर जीवन चले हर पल। कर्म करके कैसे ना मांगू मेरा फल, चिंता ये मेरी हरो भगवन। भूमि में ये अधर्मी बल, कहीं होते अन्याय तो होते छल। दौलत की ताकत पे निर्भर सब, अब तो पधारो धरती पर। द्वेष भरा है इतना कि मन सच ढूंढ न पाता, विष धरा रावण का अब सच है खून जलाता। ढीठ है ये मनुष्य बस लोग के लिए है जीता, पीठ दिखा दे सबको ना फिक्र किस पर क्या पीता।